वाह! हमारे पास है यहाँ पर बहुत सारे खिलौने। ये देखो। वाह! ये कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। वाह! हमारे पास यहाँ पर बहुत सारे खिलौने। ओए! ये क्या? ओहो! ये तो एक हेलीकॉप्टर है। चलो जल्दी से हम इसे चलाते हैं। ये देखो ये कैसे चल रहा है। ओ ये कहाँ जा रहा है? ओए ये तो घर में जा रहा है। ओ हेलीकॉप्टर तो घर में चला गया। ओहो चलो हम इसे यहाँ से वापस निकालते हैं। अरे हेलीकॉप्टर बाहर आ जाओ। और हम इसे यहाँ पर इस ब्रिज पर रख देते हैं। वाह ये कितना ब्यूटीफुल लग रहा है यहाँ से सब। चलो अब हम इस एम्बुलेंस को चलाते हैं। ये देखो ये एम्बुलेंस भी जा रही है। वाह ये एम्बुलेंस भी जा रही है। ओ ये भी घर में चली गई। वाह चलो हम इसे भी निकालते हैं और हम इसे यहाँ पर ब्रिज पर रख देते हैं। ओ ये तो ब्रिज पे से गिर गई। ओ वाह अब हम इस कार को चलाएंगे। ये रेड वाली कार है। चलो चलो कार ये कार जा रही है। ओ कार भी घर में चली गई। वाह अब हमारे पास यहाँ पर एक जीप है। अब हम इस जीप को चलाते हैं। ये देखो इस जीप को लेकर हम जाते हैं। ओह जीप भी घर में चली गई। ओहो अब हम यहाँ पर इस ट्रैक्टर को चलाएंगे। चलो ट्रैक्टर इधर आ जाओ। चलो ये ट्रैक्टर जा रहा है हमारा। ये देखो ओहो ये ट्रैक्टर भी घर में जा रहा है। ओ ट्रैक्टर घर में नहीं जा रहा है। उई ये क्या? ओहो ये तो एक माउस है। ओहो इस माउस को लेकर जाते हैं हम। ओहो हम इस माउस को यहाँ पर इस ट्रैक्टर में रख देते हैं। चलो हम इस ट्रैक्टर को लेकर जाते हैं। चलो आप चैनल को जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब करो। ओह ट्रैक्टर तो यहाँ पर टकरा गया। अब हम इस ट्रैक्टर को यहाँ से उठाते हैं और इसे उठाकर यहाँ से इसे ब्रिज पर रख देते हैं। वाह ये देखो ट्रैक्टर पर ब्रिज पे चूहा जा रहा है। इसे हम यहाँ से नीचे गिरा देंगे। ये देखो ओ ट्रैक्टर वहाँ पर टकरा गया। चलो चैनल को जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब करो।